दोस्तों फास्ट एंड फ्यूरियस मूवी में हमने देखा था कि कैसे मसल्स कार ने पूरी रेस में तबाही मचाकर रख दी थी और अमेरिका में भी इसका काफी तगड़ा क्रेज है। वहाँ सबसे ज्यादा मसल्स कार ही पसंद की जाती है। लेकिन क्या होगा अगर हम मसल्स कार को अपनी फेवरेट निंजा एस्टुआर के साथ एक ड्रैग रेस करवाए। मुकाबला काफी तगड़ा होने वाला है, बस आप जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर लो। तो अब करते हैं रेस स्टार्ट। जैसे ही दोनों मशीन्स को ग्रीन सिग्नल मिलता है, दोनों ही अपनी अपनी स्पीड दिखाने लगती है और लास्ट में निंजा एस्टुआर थोड़ी सी पीछे रह जाती है। लेकिन अगर ये रेस लॉन्ग डिस्टेंस पर होती तो मसल्स कार को हवा भी नहीं लगती, क्योंकि वो बाइक निंजा एस्टुआर है। अगर आप भी निंजा एस्टुआर लवर हो तो सब्सक्राइब तो बनता है यार।